डकार का एक्यूप्रेशर में काफ़ी सरल और प्रभावी उपचार है। ऐसे 3 मेथी की पट्टी बनानी है और राइट हैंड के अंगूठे के ऊपर वाले ज्वाइंट पे आपको पहला पट्टी ऐसे अप्लाई कर देना है और जो दूसरी पट्टी आपकी रहेगी आपको रिंग फिंगर के ऊपर वाले ज्वाइंट पे अप्लाई कर देना है और तीसरी पट्टी आपको लेफ्ट हैंड के ऊपर वाले ज्वाइंट पे इसे अप्लाई कर देना है। 6 से 8 घंटा लगा के रखना है। बीच में आप थोड़ा थोड़ा इसके ऊपर घंटे 2 घंटे पे प्रेस दीजिए और आप देखेंगे आपके डकार में पहले दिन में ही हो सकता है काफ़ी लाभ मिले और कुछ दिन इसे आप करके अपने डकार से आराम, लाभ और निजात पा सकते हैं। काफ़ी सरल है। आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें।